और आप सब कैसे हैं। मुझे पूरा उम्मीद है कि आप जहां पर भी हैं स्वस्थ, मस्त और जबरदस्त हैं। फ्रेंड्स, वर्षा ऋतु समाप्त हो चुकी है, शरद ऋतु आ रही है, दस्तक दे दिया। वर्षा ऋतु और शरद ऋतु के बीच की जो ऋतु कहते हैं उसे हम संधि ऋतु कहते हैं, संधि मानी जोड़ना। फ्रेंड्स, इस मौसम में दिन में तापमान ज़्यादा रहता है, रात में डाउन हो जाता है, सुबह और डाउन हो जाता है। तो इस ऋतु में हम सबको बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है, छोटे बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक। बुजुर्ग और बच्चों को विशेष ध्यान रखना पड़ता है। तो इसी सिलसिले में हम बात करने वाले हैं आपसे अपनी कंपनी के प्रोडक्ट, यूनिक प्रोडक्ट, हर्बल प्रोडक्ट। फ्रेंड्स, आयुर्वेद के मूल ग्रंथ में एक मूल श्लोक है जिसमें पूरा ब्रह्मांड समाया हुआ है। वह श्लोक मैं बोलना चाहता हूँ आपके सामने। वह श्लोक है, स्वस्थस् स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस् विकार प्रशमनम च। इसका अर्थ है स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ बनाए रखना और निरोगी व्यक्ति मतलब रोगी शरीर को स्वस्थ बनाना। यह आयुर्वेद का मूल सिद्धांत। चलिए फ्रेंड, ये बातें हो गई, अब चलते हैं अपने मूल बात पर। मौसम चेंज जब होता है तो हमारे अंदर 3 दोष होते हैं। हर व्यक्ति के अंदर 3 दोष हैं, वात, पित्त, कफ। फ्रेंड्स, जब मौसम चेंज होता है तो कफ दोष ऑटोमेटिक बढ़ जाता है, जैसे सर्दी, खांसी, बलगम वाली खांसी, बलगम या गले में खराश, छींक आना, बुखार आना, खाना कम पचना, भूख ना लगना, ऐसी सारी बीमारियां अपने आप आ जाती हैं। तो हमारे लिम साहब ने इस सबको रोकथाम के लिए एक प्रोडक्ट लॉन्च किया, सीतोपान कफ सिरप। यही यूनिक प्रोडक्ट है, हर्बल प्रोडक्ट है। इसमें कोई भी ऐसा तत्व नहीं मिलाया गया है जो हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाए। एक दिन के बच्चे से लेकर 100 साल के बुजुर्ग तक इस सीतोपान कफ सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। अब आइए इसमें देखते हैं है क्या क्या। फ्रेंड, इसमें सबसे पहले है सीतोपलाज चूर्ण। सीतोपलाज चूर्ण एक रसायन है। आयुर्वेद में एक चूर्ण बनाया गया 5 तत्वों को मिलाकर, जिसमें है सीतोपल मिश्री, बंसलोचन, पिपली, दालचीनी, इलायची। ये 5 हर्ब को मिलाकर सीतोपलाज चूर्ण का निर्माण बहुत पहले हुआ है, हजारों साल पहले से चल रहा है, जो हमारे खांसी में, श्वसन तंत्र के गड़बड़ी में बहुत अच्छा रोल अदा करता है। तो इस कफ सिरप में सीतोपलाज चूर्ण का प्रयोग किया गया, नंबर 1 पे। नंबर 2 पे है त्रिकट्टू। जैसे त्रिफला में 3 हर्ब, आंवला, हरण, बहेरा, प्रयोग करके त्रिफला बनाया गया है, उसी प्रकार से त्रिकट्टू भी एक आयुर्वेदिक हर्ब है। त्रिकट्टू 3 जड़ी बूटी को मिलाकर बनाया जाता है, जिसमें है सूखी अदरक, मरीच यानी काली मिर्च, पिपली। 3 प्रोडक्ट को मिलाकर त्रिकट्टू बनता है। इसमें हमारे सीतोपान सिरप में त्रिकट्टू भी मिलाया गया है। उसके बाद इसमें मध, शुद्ध मध को आयुर्वेद में कफनाशक कहा जाता है। मध को आयुर्वेद में कफनाशक कहा जाता है।
ये हमारे हार्ट, ये हमारे फेफड़ा के लिए बहुत ही उच्च क्वालिटी में काम करता है मधु। नंबर 4 पे पुदीना। पुदीना तो पुदीना है, इसके बारे में क्या कहा जाए, जितना भी कहा जाए कम है। पुदीना का काम है पाचन शक्ति को मजबूत करना, खांसी, जुकाम और गले की खराश में बहुत ही उपयोगी है, गर्मी और सर दर्द में राहत देता है, मुंह की दुर्गंध और दांतों के लिए लाभकारी है पुदीना। नंबर 5 पे है तुलसी। तुलसी को आयुर्वेद में माँ तुलसी के नाम से जाना जाता है और आयुर्वेद में ही इसे अमृत तुल्य औषधि कहा गया। तुलसी हर घर में मिलता है। थोड़ा सा सर्दी की शिकायत हुआ, चाय में डाल दिया, चटनी में डाल दिया, जहाँ चाहा तहाँ तुलसी का प्रयोग करते हैं और हमको स्वास्थ्य लाभ भी मिलता है। तुलसी का काम क्या है? सर्दी, खांसी और जुकाम में रामबाण की तरह काम करता है। इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है, हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करता है, मजबूत करता है। फेफड़ा और श्वसन तंत्र के लिए लाभकारी है। बुखार में बहुत अच्छा काम तुलसी का है। हमारे पास हमारी कंपनी का पंचतुलसी ड्रॉप भी है। इसमें सितोपांच कफ सिरप में तुलसी है, हल्दी का नाम सुनते ही सबको याद आता है गोल्डन कलर। तो हल्दी को आयुर्वेद में सूजन रोधी के नाम से भी जाना जाता है और हल्दी को हमारे हर घर में, हर रसोई में मिलता है, इसलिए इसे रसोई घर का स्वर्ण रत्न कहा जाता है हल्दी को। आयुर्वेद में हल्दी को स्वर्ण औषधि भी कहा गया है। हल्दी प्राकृतिक रूप से एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक का काम करता है। हल्दी को सूजन रोधी नाम से भी जाना जाता है। चोट हुआ, मोच हुआ, जहाँ चाहिए तहाँ हल्दी का प्रयोग कीजिए। दूध में मिलाकर पीने से हल्दी बहुत अच्छा काम करता है। हल्दी कैंसर रोधी है। हल्दी दर्द निवारक है। प्राकृतिक रूप से इसे पेन किलर भी कहा जाता है। हल्दी हमारे सितोपांच कफ सिरप में हल्दी भी मिलाया गया है। वसा का काम है खांसी और कफ में रामबाण की तरह काम करना। अस्थमा जैसी बीमारियों में बहुत अच्छा काम करता है वसा। बुखार और सर्दी जुकाम में उपयोगी है। लीवर और पाचन तंत्र को हम इस सितोपांच सिरप को एक संपूर्ण सिरप कह सकते हैं। इसे हम एक दिन के बच्चे से लेकर 100 साल के बुजुर्ग तक दे सकते हैं। ये हमारे शरीर में बुखार हुआ, खाना कम पच रहा है, सर्दी हुआ, सूखी सर्दी, बलगम वाली सर्दी या अस्थमा की शिकायत है, तो वहाँ पर भी ये बहुत बढ़िया काम करता है। फ्रेंड्स, ये हमारे पाचन तंत्र के लिए भी बहुत लाभकारी है, इसलिए इसका प्रयोग एक बार आप अवश्य करें, अपने बच्चों को करवाएं, अपना करें। ये कफ सिरप बहुत ही लाभकारी है। तो मैं अपनी बात खत्म करने से पहले मैं चाहूँगा कि इस कफ सिरप को अगर आपको ऑनलाइन ऑर्डर करना है तो मेरे नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, अपना ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवा सकते हैं, आपके घर पर ये पहुंचा दिया जाएगा। मेरा नंबर है 99 56 69 82 94। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो
आपके काम का हो, या आप सोचते हैं कि यह वीडियो और किसी के काम आ सकता है, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू। जय हिंद।